कर रहे सियासतदानों वालों पंजाब विच लागू धारा 144 के नियमां की परवाह किए बिना प्रदर्शन किए जा रहे हैं, जिस दौरान हज़ारों लोग उन्होंने संपर्क में आते हैं। जिन्ना पंजाब वास्ते खेती बिना विरोध करना जरूरी है, उन्ना ही जरूरी है पंजाब वासियों की सेहत का ध्यान रखना भी। इन्हां प्रदर्शनों दौरान एकत्रित हो रहे लोगों च कोरोना महामारी फैलन का खतरा हमेशा बनिया रहिंदा है, जिसकी ताज़ा मिसाल अज कोरोना पॉजिटिव पाए गए यूथ कांग्रेसी आगू उदयवीर सिंह ढिल्लों तो मिलती है। वो 2 दिन पहला ट्रैक्टर रैली में शामिल हुए। अणगिणत लोगों सने पंजाब कांग्रेस प्रधान सुनील जाखड़ ने भी दिखाई दिते। अज वो कोरोना की लत तो पीड़ित हैं ते घर में ही एकांतवास हो गए हैं। उत्थे ही अज अमृतसर में प्रदर्शन करन निकले नवजोत सिंह सिद्धू भी वार-वार खंघदे दिखाई दिते। असीं अरदास तां यही करते हाँ कि नवजोत सिंह सिद्धू सेहतयाब ही होण, पर कोरोना महामारी लई जारी नियमां दी सियासतदानां नूं तां पालना करनी ही चाहिदी है। सिद्धू प्रदर्शन दौरान बिना मास्क ही घूमते रहे, जो पंजाब सरकार दी कोरोना महामारी ने लेके जारी गाइडलाइंस मुताबक भी सही नहीं है। पंजाब में आने वाले समय दौरान खेती बिलों के विरोध में प्रदर्शन होर भी तेज होने जा रहे हैं। किसान हितों लिए लड़ाई तो जायज़ है, पर इस विच शामिल प्रदर्शनकारियों को अपनी सेहत का ध्यान भी खुद रखना होगा। ब्यूरो रिपोर्ट, दैनिक सवेरा टीवी। ऑल वर्ल्ड ओपन चैलेंज 17 टाइम गोल्ड मेडलिस्ट मियां रफीक मोहम्मद, पंडित, मौलवी, बेगम, तांत्रिक, इन चोरा ठग्गां तो सावधान। स्पेशलिस्ट वशीकरण, सट्टा नंबर, लव मैरिज, पति पत्नी च अनबन, विदेश च पक्का होना, कारोबार दा ना चलना, सिर्फ 31 घंटियां विच समाधान। फ्री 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 मियां रफीक मोहम्मद। मोबाइल 84 374 94 647 84 374 94 648। देश दुनिया की हर वड्डी खबर तले हुणे डाउनलोड करो नंबर 1 न्यूज़ ऐप दैनिक सवेरा टाइम।